नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। तो आज हम करने वाले हैं Zebronics Extra 35 ब्लूटूथ स्पीकर का अनबॉक्सिंग और पूरा रिव्यू। तो ये स्पीकर मैंने अमेज़न से खरीदा है और ये रहा उसका पैकेज बॉक्स, चारों तरफ से अच्छे से पैक किया हुआ है। तो चलिए अब इस बॉक्स को काट कर खुलते हैं और देखते हैं अंदर क्या मिलता है। बॉक्स तो खुल चुका है और सबसे पहले इसमें इनवॉइस मिला है। इसे साइड में रख देते हैं और अब देखते हैं असली प्रोडक्ट। ये रहा ज़ेब्रोनिक्स का एक्स्ट्रा 35 का बॉक्स। इसके फ्रंट साइड पर आपको इसके सारे फीचर्स दिखाई देते हैं। TWS फंक्शन, FM रेडियो, मीडिया एंड वॉल्यूम कंट्रोल, RGB LED लाइट्स और बिल्ट इन रिचार्जेबल बैटरी। साथ ही इस प्रोडक्ट का नाम और ज़ेब्रोनिक्स का ब्रांडिंग भी दी गई है। तो चलिए अब इस बॉक्स को खोलते हैं और देखते हैं अंदर क्या-क्या एक्सेसरीज हमें मिलते हैं। तो सबसे पहले ये रहा हमारा स्पीकर, जो प्लास्टिक कवर और थर्मोकोल से प्रोटेक्टेड है, यानी शिपिंग के वक्त डैमेज ना हो इसलिए थर्मोकोल से प्रोटेक्टेड रहता है। और इसके अलावा हमें बॉक्स में मिलता है एक टाइप सी चार्जिंग केबल और एक ऑक्स केबल और एक यूजर मैनुअल। तो अभी हमें वन बाय वन रिमूव करेंगे। ये रहा ऑक्स केबल। इसके साथ ही हमें मिलता है एक यूजर मैनुअल। मैनुअल में एक क्यूआर कोड भी दिया गया है, जिसकी हेल्प से आप एक डिजिटल कॉपी डाउनलोड कर सकते हो मैनुअल की। तो अब निकालते हैं असली हीरो, ज़ेब्रोनिक्स एक्स्ट्रा 35। प्लास्टिक कवर और थर्मोकोल हटाते ही इसका एक प्रीमियम और मॉडर्न लुक हमें देखने को मिलता है। आइए इस चारों तरफ से देखते हैं। फ्रंट, साइड और बैक पैनल। स्पीकर के फ्रंट साइड पर कंट्रोल बटन दिए गए हैं, यानी प्ले और पॉज, वॉल्यूम और मोड स्विच। मोड स्विच यानी आप एफएम पे आप स्विच कर सकते हो, या फिर ब्लूटूथ, या फिर एसडी कार्ड आप स्विच कर सकते हो। अब इसे ऑन करते ही मोबाइल से कनेक्ट कैसे करते हैं मैं आपको डेमो दिखाता हूँ। Zebronics, always ahead. Bluetooth mode. तो चलिए मैंने ब्लूटूथ यहाँ अपने मोबाइल से ऑन किया है। तो जब मैं सर्च करता हूँ अपना स्कैनिंग डिवाइसेस, तो उसमें जेव एक्स्ट्रा 35 नाम दिखेगा। उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पेयरिंग का ऑप्शन आपको पूछेगा। उसके ऊपर क्लिक करते ही आपका मोबाइल आपके ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो जेब एक्स्ट्रा 35 दिखाई दे रहा है। तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे और ये पेयर के ऊपर क्लिक करना है। Z Astra 35 is now connected. तो पेयर के ऊपर क्लिक करते ही ये कनेक्ट हो जाता है। तो अब मैं यहाँ पे साउंड डेमो आपको दिखाता हूँ। Max volume. आप देख सकते हैं कि साउंड काफी लाउड है और बास भी डीप और पंची है। अब ऑक्स केबल से कनेक्ट करते हैं। ये रहा ऑक्स मोड। Aux mode. Max volume.
और यहाँ यूएसबी टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट है। जैसे ही चार्जिंग लगाते हैं, इसका रेड कलर का इंडिकेटर ऑन होता है। यहाँ पे मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन दिखाऊंगा। तो चलिए अभी मैं यूएसबी केबल ओपन कर रहा हूँ। टाइप सी चार्जिंग पोर्ट पे अभी यूएसबी कनेक्ट करते हैं और एडेप्टर को यूएसबी कनेक्ट करके डायरेक्ट स्विच मैं यहाँ पे ऑन करूँगा। ठीक है। जैसे स्विच ऑन करता हूँ तो यहाँ पे रेड कलर का इंडिकेटर ऑन होता है। तो अब बात करते हैं एफएम रेडियो मोड की। तो इसके लिए आपको टाइप सी केबल को एंटीना की तरह लगाना होगा। अगर आपको सेटिंग समझनी हो तो बॉक्स में दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन करके डिजिटल मैनुअल डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने गूगल लेंस ओपन किया है, एक क्यूआर स्कैन कर रहा हूँ। यहाँ पे जो भी लिंक आएगा इसके ऊपर क्लिक करेंगे और अपना स्पीकर का मॉडल यहाँ पे सिलेक्ट करना है हमें। ज़ेबस्टा 35 सेकेंड नंबर का ऑप्शन मैंने यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। आप यहाँ पे यूज़र मैनुअल देख सकते हो। तो एफएम मोड स्विच करने के लिए आपको एम बटन दबाना पड़ेगा और चैनल स्कैन करने के लिए प्ले और पॉज का बटन शॉर्ट प्रेस करना पड़ेगा। और जब स्कैनिंग पूरी तरह होगा तब आप प्लस या फिर अपना माइनस बटन से आप चैनल बदल सकते हैं शॉर्ट प्रेस करके। तो आगे मैं आपको वीडियो में डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं अभी एफएम ऑन कर रहा हूँ, शॉर्ट प्रेस ऑन प्ले FM का mode. कर रहा हूँ, प्ले पॉज के लिए क्लिक कर रहा हूँ। कुछ थोड़ा टाइम लगेगा स्कैन के लिए। media really well and it तो भी कन्वर्जन हो सकता है। ट्राई कर सकते हो अपना An expert in cybercrime investigations. Welcome back to the show. तो Before we अब wrap देखिए this up, बिना केबल लगाए एफएम का जो सिग्नल है उतना क्लियर नहीं मिलता है। please लेकिन share. जैसे हम टाइप सी केबल को एंटीना का तरह कनेक्ट करते हैं तो साउंड क्वालिटी भी काफ़ी साफ हो जाती है और एफएम के लिए हमेशा केबल लगाना बेहतर रहेगा। उसके बाद हर महीने केसेस हो रहा है। अभी पिछले हफ्ते भी एक कोई बंदा 2-3 महीने तक। तो दोस्तों ये था जेब्रोनिक्स एक्स्ट्रा 35 का पूरा अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू। अगर आपका रेंज 1000 से 1500 तक का है प्राइस रेंज, तो ये स्पीकर आपको आरजीबी लाइट्स, पावरफुल 16 वाट का आउटपुट और मल्टीपल कनेक्टिविटी और एफएम रेडियो जैसे खूबियां देता है। मुझे ये प्रोडक्ट वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लगा। आपको ये कैसे लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। हैव अ ग्रेट डे।